wonderful day when we are going to present the certificates of the competition that we had conducted during the World Photography Day. So that is the purpose, and then the students will be sharing their experience, what they have been doing in this photography club for the past about 2 months. So we will start the program, sir, with the impressions from the students. Let them first tell you about how and what they are doing in the photography class for the last 2 months. And thank you, sir. You have given us this opportunity that we can pursue. The students can pursue this hobby. And in this 21st century, learning photography is also learning one of the skills. And it often becomes the survival skills for many of us. And we have wonderful children who have participated, and that I'll be sharing after the children express themselves. I'll be handing over to Medhabi, a student of class 10D. She's going to take us through this program now. Medhabi. Very good afternoon, everyone. Respected principals, Anto sir, and other teachers, and my dear friends also. I welcome you all to this program. I am Medhabi Ganguly, a class 10D student, and I have been part of this program since the very beginning. And like, I cannot express in words like what I'm experiencing through my journey with this club. Like, from the very beginning, we were taught so many things. We participated in National Moth Week and clicked pictures of moth. Then we got then we are clicking pictures of butterflies. And you know, throughout this journey, like, we got to know, we got to explore ourselves, and there is a creative side of everyone. And with this club, I and many other students got to explore themselves. They got to explore a new hobby which was hidden in themselves, and like, we all are improving day by day and learning new things like throughout this journey. And that is what I value the most about this club, that we are learning a lot of things, and it is very important to learn so many things together in a club. Like, we are getting to know about the nature, then we are getting to know about the cameras and the photography angles. We are also having many scientific theories related to the photographies. We are also learning about that. So that is something I value the most, and I think the students are also very much interested. Like, you can see that our group is the most active group among the, all the groups, and every day many children send their pictures. So yeah, I think me and all the students, also the teachers, are having a very good time with this club, and I think this will continue, and we will be continuing this for many more years to come. So that's all. Thank you so much. Thank you. Thank you, Medhavi. Now you can invite the next student. Yes, Medhavi, you can invite the next student now. Student, I request Rishiraj Sen of class 12A to speak upon his journey. A very good afternoon to everyone, respected principal sir, teachers, and my dear friends. First of all, I would like to thank Principal sir and Anutosh Dev sir for this wonderful initiative of opening this photography club, as photography has been my means very old passion or hobby, I must say. Like, I have done it every day, but after I joined photography club, it has been a whole new different experience. Like, I learned a lot of new skills which I didn't even knew before. Recently we have learned how to click pictures of moon, and even from my fellow companions, like from Medhabi and from some of all of them joining the photography club, I've learned small things from everyone, and that's what I enjoy. Everyone share amazing photos every day. I must say that you also share a lot of amazing photos every day on the in the group, and I learn a lot of new things from all of you. This technical side of it is like, I'm learning new things, like every which I didn't know, as I said. Like, how to click certain photos, how to click photos of butterflies, moths, how to click photos of the moon, and different things. And that has been a wonderful experience for me. I would again like to thank Anutosh Dev sir and Principal sir for this initiative. And I think that's all I will have to say.
Thank you, Rishi Raj. May there be next speaker. Next speaker, Medhavi. Yes, Medhavi, your microphone is switched off. Yeah. It was Prachi of class 7 to speak. Yes, Prachi. Yes, Prachi, you can start. Prachi seems to have switched on the wrong thing. You can call somebody else now in place of Prachi. Ujwala? Yes, Ujwala is there. Yes, I want to say that I love the photography group, as in this group I learned how to take beautiful photos, how to take such photos which can make everyone stare at it. I learned that how a simple photo can make a huge difference, how we should differentiate between good photos and the photos that are not such good. And I also learned that the nature is the most important part of our life, so we should focus on the nature and we should take photos from nature, and when we get some time to when there are some there is some free time, we should go out and see what could we learn, and how, what pictures should we click, and how they should be beautiful, and how can we make the difference between a good photo and a bad photo. And I learned that shutter speed is very important in the photos. I thank Anutosh Deb sir that he is a very good mentor. He taught us many things, like what is good for good photos, what mistakes we do when we take some photos. And he's a very good photographer also, I must say. My father told me that when I got to know that our school is going to open a photography club, my father told me that Anutosh Deb sir is a very good photographer. You will have to learn very much things from him. So I thank Anutosh Deb sir and also principal sir to help us in this. Thank you. Thank you. Thank you, Ujwala. Next, I call upon Rituporno of class 8 to speak. Yes, a few Rituporno. Words. Rituporno. I think there is some problem with Rituporno. You can call somebody else, Medhavi. One more student. Siddharth of class 9A. Yes. Siddharth. Yes, Siddharth. Yes, sir. Yes, you can speak. Yes. Sir. Hello, sir. Ah, yeah, it's okay. We can hear you. Sir, first of all, I like to thanks to everyone. Is there some issue with your network, Siddharth? Okay, I think he is having some issue with his network. Medhavi, you can ask some other student if they want to speak. Gorangi? Yes, Gorangi. Where is she? Yes, Gorangi. One of our very good afternoon, members. Mm. Yes, Gorangi, carry on. I am Gorangi Rauka from class 7A. I am a member of this photography club, and I thank Anutosh to start the photography club, and it is my passion of doing photography. I love to take photographs of flowers and clouds and all which are in the nature, and that's all I want to say. Thank you, Anutosh sir and principal sir. Thank you.
Thank you, Gorangi. Yes, is there anyone else who would like to speak, or we would like to go for the presentation of the... Yes, Siddhartha. I think you're around. Yes, you can start. And in the meantime, Siddharth, we have Navanita ma'am who has also joined us. Good afternoon, ma'am. Thank you for joining. Good afternoon, sir. Thank you for joining. Sir. Thank you. Thank you, ma'am. Yes, Siddharth, please start. Sir, I really like, means, sir, first of all, when I joined the photography class and you taught how to take pictures, and it's really very interesting to take pictures of nature sir, can I say in Hindi? It's more comfortable. हिंदी में बोलना तो सबसे अच्छा है, राष्ट्र भाषा है, आप बोलो हिंदी में, बिल्कुल बोल सकते हो, क्यों नहीं बोलोगे? सर हाँ सर वो मैंने मतलब पहले बटरफ्लाई का पिक्चर लेना सीखा तो बहुत अच्छा लगता है, मतलब जब वो उसका पिक्चर उससे क्लोज लेना, और फिर बर्ड्स का, फिर फोटोग्राफी जब मैंने सीखा था तब नेचर से थोड़ा ज्यादा कनेक्ट होता है सर, नेचर का पिक्चर लेने में थोड़ा ज्यादा अच्छा लगता है सर. हाँ, और सर वो ओके सिद्धार्थ, थैंक यू. मेधा भी, आई थिंक इज देयर एनीबॉडी एल्स? आई थिंक स्नेहलता हैज रेज्ड हिज रेज्ड हर हैंड. स्नेहलता सीम्स टू हैव रेज्ड हर हैंड. यस सर. स्नेहलता सर बोलो, कुछ यू वांट टू से समथिंग? आवर न्यू मेंबर, शी इज, ही हैज जस्ट जॉइंड डे यस्टरडे. यस सर, ये तो मेरा पहला क्लास है, लेकिन मैं कुछ बोलना चाहती हूँ कि सर एक्चुअली एट द बिगिनिंग जब मुझे ये नोटिफिकेशन मिला कि हमारा स्कूल, हमारा विद्यालय एक फोटोग्राफी क्लब अरेंज कर रहा है, तो उस वक्त मैं बहुत इंटरेस्टेड थी, लेकिन कुछ कनेक्टिविटी और टेक्निकल इश्यूज की वजह से मैं ज्वाइन नहीं कर पाई. लेकिन लास्ट वीक ही अनुतोष सर ने मुझे थोड़ा सा कहा, और उसमें मुझे इंटरेस्ट भी था, इसलिए मैंने ज्वाइन भी किया, और ये मेरा पहला क्लास है, और आज ही मैंने थोड़ा सा मतलब कि फोटोग्राफी भी किया है, वो शटर स्पीड का. और एक्चुअली ये फोटोग्राफी मुझे बहुत पसंद है, ये बहुत अच्छी चीज है. और मैंने जब भी गूगल क्लासरूम ज्वाइन किया था, तब मुझे पता चला कि हमारे क्लास ने, हमारे फोटोग्राफी क्लब ने बहुत मतलब कि नेचर के कनेक्टेड फोटो क्लिक किए हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि भी एक्चुअली ये नेचर भी हमारे लाइफ का बहुत बड़ा एक पार्ट है, तो इसे हमें फोकस में लाना चाहिए, और ये बहुत ही अच्छा है. मैंने ट्राई भी किया थोड़े से इंस्टेप ढूंढने के लिए, मैंने फोटोज भी क्लिक किए थोड़े से सर, मुझे बहुत अच्छा लगा मतलब. और मैं बहुत सारा थैंक्स देना चाहती हूँ मेरे प्रिंसिपल सर को और नितोष देव सर को. थैंक यू स्नेहलता. So I think we have got most of the impressions. Medhavi? Yes, sir. Thank you. So thank you. Archisha also wants to say something. Yes, Archisha, please carry on. Good afternoon, sir. Good afternoon, respected principal, sir, Anudosev, sir, and my dear friends. Today I wanted to say some lines about my how I feel about this photography club. I personally think that it is a great initiative, because from this we can learn a lot about photography. Earlier, I did not know much about photography, as I was interested in it, but I did not know too much about it. By doing this class, by joining this club, I learned a lot from it, and I can see, because in my earlier photographs, whenever I tried to click a photo, then those were not too good actually, but after I joined this club, I learned a lot about aperture, the shutter speed, and many things. I did not join this club from the very beginning. I joined it very late. I joined this in late August, I guess. Anutosh Deep sir personally told me to join this club, that's why I joined it. And I loved it very much, and I personally think that Anutosh Zetsa is a great photographer and also a great artist. I think I also joined his art classes, and I really like his
sketching works and photographs. I personally think that it is a great initiative, and I hope we can have more initiatives like this in the future. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Thank you, everybody. Now it is time for the results. And with the permission of our principal, sir, may can I start showing the results? Because it is, it is going to be a digital certificate, because the entire photography class itself is a digital online virtual class. So I think you can see the presentation. Can you all see the presentation? Yes, sir. Yes, sir. Okay, great. Yes, sir. Now I'll tell you one thing, that this competition was held. This is the first competition that we conducted in this photography club. And we started with this during the World Photography Day on 19th of August. On 19th of August, we started this competition, which actually ended on 19th of August. And the Eco Club of Kendriya Vidyalaya Khanapara also participated in this program. So this was a competition among the students, which the theme was social distancing. The theme of this competition was social distancing, and wonderful images have been submitted by all the students. I mean, the participants, I'll tell you the details of the participants. 19 entries were received from the KVK club, photography club. 19 entries. From the Eco Club, we got 8 entries, out of which 2 entries were resubmitted. Now, there are students who are member of the Eco Club as well as the KVK Khanapara Photography Club. So, there are 2 entries which were submitted in both the clubs. So, they were eliminated. And one entry was a painting, which was not actually the competition. Now, we will start with the presentation. But before that, I would like to tell you, in this competition, everybody is a winner. You should not think that I did not, my entry did not get the first prize or the second prize or the third prize. It doesn't make any difference. Your photograph is also good. Now, I'll tell you about the judging process. The judging process was online through public voting. Now, this voting was done through a poll where your names, your identity was not disclosed. And this voting was done by people from different part of the country. We had people who voted from Bangalore, we had people who voted from Jaipur, we had people who voted from Delhi and Mumbai, and also the teachers of our Kendriya Vidyalaya Khanapara. And after we got all the voting through that online platform, we had our own judging system where we just selected those entries which were appreciated by most of the people. So on that basis and the basis of our panel, we have selected the best 3. So out of the 24 entries that were submitted, we have got the best 3 entries. Now we are starting with the presentations of the Certificate of Merit. Anindrita Sakya of Class 8D, Certificate of Merit. Abhigyan Bhattacharya of Class 7D, Certificate of Merit. Anupragya Sakya of 7C, Certificate of Merit. Anushka of 7C, Certificate of Merit. Aparupa of 10th A, Certificate of Merit. Archisha Chakravarti of 7th A, Certificate of Merit. Arshi De Purkaista of 8A, Certificate of Merit. Avishka Bhattacharya
of 9C, Certificate of Merit. Ayantika Chaudhary of 7th A, Certificate of Merit. Brishti Barna Sharma of 9D, Certificate of Merit. Chandraditya Sharma of 6th A, Certificate of Merit. Chinmay Goswami of 6C, Certificate of Merit. Harshita Sharma of 7B, Certificate of Merit. Indira Banik of 8B, Certificate of Merit. Janav Deori of Class 9D, Certificate of Merit. Master Joseph of Class 8A, Certificate of Merit. Jyotishmita Kalita of 10D, Certificate of Merit. Pritam Kashyap of Class 8B, Certificate of Merit. Sharda Barua, Certificate Class 8D, Certificate of Merit. Chimoi of 10th A, Certificate of Merit. Ujjwala Kalita, Class 8A, Certificate of Merit. Now the winning entries. Third, Miss Kritika Chaudhary of Class 7C. Second, Miss Gaurangi Dauka of Class 7A. First, Miss Medhavi Ganguly of Class 10D. Thank you. Can we have a round of applause for them? For all the winners? Yes. Now I'll tell you one thing. The names of your Google Classroom, if your sections have been changed, but the Google Classroom, your names and the sections remain the old. If there is anybody whose section is different from what is there in the certificate, because I have printed from what is available, you can just send me a message on WhatsApp. I will correct your certificate and I'll send it to you. Now I'd like to welcome our Honorable Principal Sir to share his valuable blessings to the students, and he has come to know about how the students were working in this project, in this online classes. I'd like to welcome Principal Sir. Sir. Good evening, Sarito. Good evening, sir. Good evening, sir. इस फोटो के भी के फोटोग्राफी क्लब के मेंटर और प्रसिद्ध ड्राइंग टीचर केंद्रीय विद्यालय संगठन के नामी ड्राइंग टीचर श्री अनुतोष देव जी, मैडम नवनीता भट्टाचार्य काकोली बोरा मैडम और सभी प्यारे बच्चे जो इस क्लब से जुड़े हैं, विगत 1.5 वर्षों में जब पूरा विश्व एक विचित्र प्रकार की महामारी और सिचुएशन से गुजर रहा है, जिसने हमें बहुत कुछ सिखाया है, बहुत कुछ समझाया है, बहुत कुछ सावधान किया है और बहुत कुछ प्रदान भी किया है, वैसी स्थिति में केंद्रीय विद्यालय खानापारा की उपलब्धि देखा जाए तो निश्चित रूप से हमने बहुत कुछ हासिल किया है इस पैंडेमिक दौर में। पिछले कुछ महीनों से केंद्रीय विद्यालय खानापारा में डिफरेंट क्लब बहुत एक्टिव होकर के कार्य किया है, उसमें से फोटोग्राफी क्लब एक है। आप जान रहे हैं कि स्कूल बंद है, ऑनलाइन शिक्षा दी जा रही है और ऐसी परिस्थिति में क्लब एक्टिविटी बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। आपने सुना होगा एनजीसी इको क्लब, स्टेम ई क्लब फॉर गर्ल्स और फोटोग्राफी क्लब काफी विगत महीनों में
काफी सराहनीय कार्य किया है। फोटोग्राफी न केवल कौशल प्रदान कर रहा है बल्कि यह बच्चों के अंतर्निहित इमोशन को जागृत भी करता है। यह कौशल तो प्रदान करता ही है, नैसर्गिक सुंदरता का बोध कराता है। गीता में के 10वें अध्याय में अर्जुन ने श्री कृष्ण भगवान से पूछा था, इस संसार में आपकी विभूतियां कौन सी? भगवान ने जो उत्तर दिया था उसको आप समझेंगे कि जो भी प्राकृतिक चीजें हैं, जो भी नैसर्गिक चीजें हैं, जहां भी सुंदरता का भाव है, जो सुंदर दिखता है, जो आपको आकर्षित करता है, उसमें सभी में मैं रहता हूं। तो फोटोग्राफी यदि आप सुंदरता सुंदर नैसर्गिक चीजों को कर रहे हैं तो समझिए उसमें देवत्व शामिल है। और आप महसूस करते होंगे जब कोई सुंदर चीजों को देखते हैं और उसको फोटो में कैद करते हैं तो उसको उससे आपको असीम आनंद की प्राप्ति होगी। और वह बार बार जब उस फोटो को अपने क्लिक करते हैं और उसको देखते रहते होंगे, दूसरे के फोटोग्राफ को या अपने फोटोग्राफ को, जो सुंदर फोटोग्राफ है, तो आप का जो आनंद है वो तमाम तरह के तनाव को दूर करता होगा और एक नई स्फूर्ति लाती होगी। तो ऐसी परिस्थिति में जब बच्चे घर के अंदर बंद हैं, उन्हें बाहर घूमने टहलने का मौका नहीं मिल रहा है, तो सीमित संसाधनों के जरिए फोटोग्राफी करके आप जो आनंद उठा रहे हैं और तरह तरह के जो मनोविकार उत्पन्न हुए इस डेढ़ महीना के दौरान, डेढ़ साल के दौरान, उसे इस फोटोग्राफी के द्वारा उन मनोविकारों को दूर करते हैं और आनंद की तरफ बढ़ते हैं। जीवन का असली उद्देश्य यही है, शिक्षा का भी असली उद्देश्य यही है कि आप जीवन में आनंदित कैसे रहें, चुनौतियों को कैसे हंस हंस करके आगे बढ़ें, और इस दिशा में यह कार्य अति उत्तम है। हमें जानकर बहुत खुशी हुई कि केंद्रीय विद्यालय खानापारा के कितने बच्चे इतने अधिक टैलेंटेड हैं। जो फोटो अभी दिखाई जा रही थी वह एक से बढ़कर एक था। यह कह पाना कठिन था कि कौन सबसे अच्छा है, फिर भी इन्होंने जो इन फोटोग्राफी कंपटीशन को जो पब्लिक में डालकर और इसका जो जजमेंट अनोखे ढंग से कराया, इसीलिए कि इनको जरूर दिक्कत हो रही होगी कि किसको फर्स्ट दें किसको सेकंड दें, क्योंकि सभी फोटो एक ही जैसा लग रहा था। तो जनता के द्वारा यह निर्णय आया, इसलिए आप जितने भी एंट्रीज हुए ये सभी निश्चित रूप से प्रशंसा के हकदार हैं, प्रशंसे हैं, और सबसे प्रशंसा के पात्र जो मेंटर हैं क्लब के, जो टीचर्स हैं हमारे, जो दिन रात एक करके स्कूल के अंदर, स्कूल के बाहर, स्कूल को सजाने में, बच्चों को सजाने में, संवारने में इनके आंतरिक जो प्रतिभा है, टैलेंट है, उसको उजागर करने में जो योगदान कर रहे हैं, निश्चित रूप से ये स्मरणीय रहेगा इन बच्चों के लिए भी और केंद्रीय विद्यालय खानापारा के लिए भी। अंत में सभी को धन्यवाद एवं बधाई। धन्यवाद सर, थैंक यू। आप अपने बहुमूल्य समय आज संडे के दिन में मैंने आपको बोला और आप इतने स्पोर्टिंगली आप आगे, और अब मैं आश्चर्य हो गया कि आप अपने क्वार्टर छोड़ के स्कूल में बैठ के संडे में इस प्रोग्राम को मतलब इसको एड्रेस करने के लिए आप स्कूल तक आ गए। अब इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और हम ये संडे जो क्लास चलता है इसके लिए मैं पूरा वीक वेट करता हूँ, क्योंकि ये क्लास मुझे करने में जितना आनंद आता है और बच्चों के इंटरेक्शन और उनकी एनर्जी लेवल को देखते हुए मुझे इस क्लास के लिए हर रोज, मुझे आपने देखा होगा मैं स्कूल में भी कैमरा लेके घूमता रहता हूँ, क्योंकि वजह यह है कि इनको नेक्स्ट क्लास में मैं क्या सिखाऊं, वो चीज़ की मटेरियल मुझे रेडी करना पड़ता है।
और जब भी हम उसको व्हाट्सएप में शेयर करते हैं उसमें आप भी है, आप देखते होंगे बच्चों ने, मतलब एक से बढ़कर एक, मैं किसको बधाई दूं किसको ना दूं, इसलिए मैं देखता रहता हूं और मुझे इतना अच्छा लगता है कि छोटे से छोटे बच्चे, क्लास सिक्स के बच्चे भी इतने अच्छे अच्छे उनकी सोच है, उनकी फोटोग्राफी वो पब्लिश करते हैं व्हाट्सएप में और दिन भर फोटो उसमें आता रहता है। तो टीचर भी आज काकुली मैम ने भी उसमें शेयर किया तो मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि ये एक मोटिवेशन होता है बच्चों के लिए कि टीचर भी हमारे साथ इसमें लगे हैं। सबसे बड़ी बात ये होता है कि इसमें जब हम अपने एक फोटो डाल देते हैं तो बच्चे उसमें और ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं, बोलते हैं हाँ मुझे सर की तरह फोटो लेना है। यही एक स्पार्क है जो हम देखना चाहते हैं बच्चों में। तो हम जब तक ये क्लास तो चलते रहेगा, इसका कोई वो नहीं है, क्योंकि बहुत ही बच्चे अभी भी मुझे रिक्वेस्ट भेज रहे हैं कि सर हम फोटोग्राफी क्लब ज्वाइन करना चाहते हैं। तो हम आशा करते हैं सर ये फोटोग्राफी क्लब और आगे चल के और भी अच्छा अच्छा काम करें। हर महीना हम इनको कुछ ना कुछ वर्कशॉप, कुछ एक्टिविटीज में इनको इन्वॉल्व रखेंगे और इससे इनकी सोच भी एक पॉजिटिविटी की तरफ जाएगी और ये नेचर को अप्रिशिएट करने के लिए आगे तैयार रहेंगे। तो सर धन्यवाद सर आपको इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। And that brings us to the end of the presentation and the ceremony. But before we end up, I would like to get some, impressions from our teachers who have joined just now, Navanita ma'am and Kakuli ma'am. Ma'am, please, aap se shuruaat karte hain. Okay, good afternoon, Principal sir, Anutosh sir, Kakuli ma'am, and all my dear children. It's a really good afternoon, ma'am. Good afternoon. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, good ma'am. Afternoon, ma'am. Good afternoon. Good afternoon, ma'am. It's really exciting to be a part of a club like the Photography Club. And sir is running this Photography Club in a way that is unparalleled. I have gone through all your photographs. Means some of them seem to be taken by some professionals. If I am not wrong, sir. They're really very wonderful, the photographs that you are uploading, and keep clicking photographs. So one day, who knows, you will shine in this field itself. कोई नहीं जानता है जिंदगी में कौन किस field में जाके अपना पहचान बनाएगा. So might be photography will become your identity. So you in the school through this club, you have started. You have got a new beginning. Please do not put a full stop to it. Wherever you are, keep on clicking photographs whenever you can, wherever you can. And try to take part in some of the competitions that are organized by outside organizations. Not only in KVK, but try to participate in different photography competitions that are held by the government itself and by different NGOs also, they also conduct photography. So try to be a part of it. That will give you a big, means a wide exposure to your talent. Let the world see your talent. My best wishes to all the budding photographers. Good luck. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Ma'am, I would like to share a little bit of information that we have been doing for the last 2 months. Our students have participated in the International Moth Week, the National Moth Week in India, for which they have received the certificate from the International Moth Week organizers, and they have clicked photographs of moth in amazing photographs. And now they are part of the iNaturalist website, where we already have two websites for KV Khanapura. One is the moth that is already there, and now they have all joined the butterfly, because September is the butterfly month for India. And I'm very happy to say that most of the images that the children have uploaded are all selected as research grade. The quality of the images are so beautiful that the iNaturalist management have selected those images as research quality. So that's a beautiful contribution by the students.
Unfortunately, we do not have the actual class with the camera so that we can all work together. Let's hope in the very near future we have a better situation without the COVID, and then only the actual photography club activity will start. And by that time, they will be aware of all the most of these skills and the way to take good photographs. So thank you, ma'am. Thank you, sir. Thank you for joining for this presentation of certificates. Thank you. And now we will start the photography class normally that we conduct every day. So, sir, I'm going to start the photography club classes. Sir, I will take leave now. Thank you, ma'am. Thank you for being here at this wonderful thing. There are certificates that I will be sending it to you for the students of the Eco Club. So you can send it to them. Okay. Thank you. Thank you. Okay. Now, let us come back to the photography club activities. And we will, first of all, I'd like to congratulate all the participants. Aap sabko kaise laga? Thank you, sir. Ye batao mujhe. सर बहुत अच्छा लगा अच्छा लगा अच्छा लगा ऐसा ऐसा मैंने सोचा था और कि मैं ये कंसोलेशन प्राइज वगैरह इस तरह से नहीं रखूंगा सो आई हैव गिवन एवरीबॉडी सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट इज आल्सो एज गुड एज विनिंग बट नाउ सी आई विल टेल यू वन थिंग व्हेन वी आर पार्टिसिपेटिंग इन अ कंपटीशन देयर इट इज There are different parameters to judge your entries. Now, why everybody must be thinking, ये जो first, second, third जो photographs select हुए, उसमें ऐसा क्या था जो मेरे photograph में नहीं था? ये है, ये सोच रहे हैं आप? Are you thinking? Photographics? नहीं, don't come to the answer. Answer पे अभी मत आओ. मैं आपको, मतलब आप आपके ही photograph से मैं आपके ही फोटोग्राफ से मैं आपको ये मतलब बताना चाहता हूं कि ऐसा क्या था उस फोटोग्राफ में जिस फोटोग्राफ को फर्स्ट मिला या जिस फोटोग्राफ को सेकंड मिला जिस फोटोग्राफ को थर्ड मिला फोटोग्राफ के अंदर में था ये आप लोगों का मन में हो रहा है कि नहीं प्रश्न सर आ रहा है आर यू थिंकिंग व्हाई The photograph of just two, जो first हुआ photograph, वो photograph में ऐसा क्या था जो हमें मतलब ये लगने लगा कि वो उस photograph में ऐसा क्या था जो उस photograph इतना मतलब उसको first क्यों मिला ऐसा सोच रहे हैं आप Are you yes, thinking? Sir. Yes, sir. Unless you think, I'll tell you why I am telling you this today. That is going to be the part of the class. मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ फोटोग्राफ के थ्रू आपके फोटोग्राफ के थ्रू कि आपके फोटोग्राफ में वो क्या नहीं था ताकि आप आगे जो फोटोग्राफी कंपटीशन में जाओगे तो आपकी सोच थोड़ा सा चेंज हो जाए अब ये फोटोग्राफ इसको लाइक 100 पीपल हैव गिवन द वोटिंग वोट किए और इसको सबसे ज्यादा नंबर मिला एवरीबडी गिवन हैज गिवन 5 स्टार टू दिस फोटोग्राफ व्हाट इज द रीजन ऐसा क्या है इस फोटोग्राफ में तो दो पंछी है बट फोटोग्राफिक पॉइंट ऑफ व्यू में इसमें क्या है व्हाट इज द फर्स्ट थिंग यू विल इट विल कम टू योर माइंड सर बैकग्राउंड नरोत्तम डोंट गो टू द फोटोग्राफिक टेक्निक फर्स्ट थिंग इसके अंदर में क्या आएगा जब हम देखेंगे What is the caption? The social distancing. No, what is the caption? Caption. The caption is, until we get both the doses of vaccine, we will have to maintain social distancing. Is soch, iske andar mein kitna bada soch hai? Soch sakte hain ki nahi aap ye? Haan, sir. Yes, sir. Yes, I want everybody to respond. Aur isme kya hai ki... I am not trying to criticize your photograph. I am trying to tell you कि आप आगे चल के अपने फोटोग्राफी में क्या सुधार कर सकते हैं कि आपकी फोटोग्राफ भी इस लेवल पे आ जाए
I'll tell you something about my experience. I started doing photography when I was a student of class 10. क्लास 10 के स्टूडेंट जब मैं था तब से मैं फोटोग्राफी करने लगा. मेरे पास ना तो कैमरा था, मैं जिसके भी कोई भी मेरे घर आते थे मेरे पिताजी से मिलने और वो फोटोग्राफर होता था तो मैं उसके कैमरा की तरफ ऐसा देखता रहता था कि अल्टीमेटली उसको मुझे वो कैमरा देना ही पड़ता था कि एक बार देखो. ये मेरा बचपन से था एंड आई यूज टू सी दैट एंड देन आई यूज टू आस्क हंड्रेड्स ऑफ क्वेश्चन, इसमें ये क्या है, ये बटन क्या है. उस वक्त में यू नो हैंडलिंग एंड एसएलआर कैमरा इट्स अ ड्रीम. सो एट दैट टाइम आई स्टार्टेड टू आस्क पीपल हाउ दे हैव टेकन सच गुड इमेजेस. और तब मुझे यही पता चलता था कि लोग ये कहते थे कि मैं तो 10 फोटोग्राफ खींचता हूं लेकिन उसमें से एक फोटोग्राफ सिलेक्ट करता हूं वो बेस्ट होता है. आपने भी ये मेधा भी जब इस फोटोग्राफ को लिया होगा आई एम श्योर यू हैव टेकन 2 or 3 फोटोग्राफ्स विद इट. यस और नो? यस. एंड हाउ डिड यू सिलेक्ट दैट दिस इज द फोटोग्राफ आई एम गोइंग टू सबमिट फॉर द कंपटीशन? सर बिकॉज इन दिस पिक्चर लाइक यू कैन सी द अनदर बर्ड इज मूविंग टू द अनदर डायरेक्शन. यस. एंड दिस इज डिपिक्टिंग दैट इज व्हाट इस फोटोग्राफ में मूवमेंट है. So what I was telling you is at that time when people were asking that how did you select the best photograph, and that was the time when Raghu Rai, the famous photographer, said you need a Raghu Rai eye to select the best photograph. What he wanted to mean is ye jo 4-5 photograph aapne khicha usme se jo aapne best wala choose kiya, that is also part of excellence. To choose among the to reject the worst one, आपकी फोटो 4 फोटोग्राफ में रिजेक्ट करना, ये रिजेक्ट करना अगर आप में से आ जाए तो आप बेस्ट फोटोग्राफ चूज करने पाओगे एंड दैट विल गिव यू योर बेस्ट फोटोग्राफ्स एंड द मोमेंट यू सबमिट यू गेट योर बेस्ट. आई विल टेल यू एज आई टोल्ड यू आई स्टार्टेड फोटोग्राफी व्हेन आई वाज इन क्लास 10 बट आई गॉट माय फर्स्ट मेजर फोटोग्राफी अवार्ड यू नो व्हेन. When I became a teacher in Kendri Vidyalaya, and that too, I got it in 1996. Itne saal bhar maine bahut photography ki, lekin ek bhi photograph mere kisi award mein nahi ja paya. Uska kya wajah tha? Publish hui, Asian Photography mein publish hua, Sunday mein publish hua, Illustrated Weekly mein publish hua, India Today mein publish hua. But award ki baat jab aati thi, mujhe nahi milta tha. The reason was, I was not able to select the best photograph. Lekin, the moment I started getting the first major award from the Ministry of Information and Broadcasting, uske baad mein jis bhi competition mein photograph bheja, mujhe kuch na kuch award milna shuru ho gaya. Ek wo soch hume bahut der tak develop hota hai kisi kisi mein. And then, since I joined KVS, my more focus was on teaching only. तो फोटोग्राफी थोड़ा कम हो गया. तो ये चीज आप लोग को अभी जो ये फोटोग्राफी क्लब के जरिए मैं आपको यही चीज बताना चाहता हूं कि ट्राई टू डेवलप योर दैट फोटोग्राफिक आई. कि मैंने फोटोग्राफ तो 4-5 ले लिया, आजकल डिजिटल फोटोग्राफी होता है तो यू गेट लॉट ऑफ स्कोप टू टेक फोटोग्राफ. पहले फिल्म में शूट करते थे तो बहुत मेहनत होता था एक फोटोग्राफ, बहुत इट वॉज वेरी एक्सपेंसिव टू टेक 5 or 6 फोटोग्राफ्स. बट नाउ यू हैव द डिजिटल कैमरा, उसमें तो 5-6 क्या, एक साथ में 10-15 फोटो ले लेते हैं लोग. और जितना भी ज्यादा ऑप्शंस आपके पास होगा सिलेक्शन उतना ही टफ हो जाता है. दिस फोटोग्राफ यू कैन सी हाउ देयर इज यू नो ये जो एक नेट जैसे इफेक्ट है इसके ऊपर में, कैन यू सी दैट? यस सर. सर एक बात सर, मतलब वो समझ नहीं आ रहा नेट जैसा इफेक्ट. एक नेट जैसा इफेक्ट नहीं दिख रहा है ऊपर में, दैट इज द ब्रांचेस ऑफ द ट्री बिकॉज ऑफ द फोकसिंग. जो फोकस उस दो बर्ड्स के ऊपर चला गया और इन बिटवीन अगर जो ब्रांचेस आ गया दे गिव अ नेट इफेक्ट. एंड सिंस द टॉपिक इज सोशल डिस्टेंसिंग और जो टॉपिक इन्होंने रखा
उसके हिसाब से ये सबसे अप्रोप्रिएट एंड बहुत ही खूबसूरत फोटोग्राफ है. ठीक है, समझ में आया अभी? हाँ सर. हाँ सर. ये यही होता है, यू नो, व्हेन यू जब हम फोटोग्राफ को मतलब उस तरह से देखना पड़ता है हमें. एंड नाउ आई विल शो यू द सेकंड फोटोग्राफ. दिस सेकंड फोटोग्राफ, वेरी सिंपल फोटोग्राफ, वेरी सिंपल फोटोग्राफ. सोशल डिस्टेंसिंग है, वैक्सीनेशन सेंटर में है और सब लोग अपने वो जो वैक्सीनेशन लेने के बाद वेट कर रहे हैं, ये जो वेट पीरियड है, सब सब जो लोग यहाँ पे बैठे हैं, देर आर अराउंड 9 पीपल. अच्छी तरह ऑब्जर्व करो, ऑल 9 ऑफ देम हैव डिफरेंट एक्सप्रेशन, है ना? हाँ सर. यार वो लेडी ऊपर जिससे वो अंकल फोन देख रहे हैं, एक अपने काम में व्यस्त है. नोबडी इज बिजी विद एनी, मतलब किसी से बात नहीं कर रहे हैं, सब लोग दूर दूर बैठा है, कोई उधर देख रहे हैं, कोई उधर देख रहे हैं, कोई इधर बैठा है, कोई आसमान की तरफ, वो बीच में जो लेडी बैठी है वो ऊपर की तरफ देख रहे हैं, सब सोच रहे हैं इंजेक्शन तो लेके बैठे हुए हैं. दिस इज अ वेरी अप्रोप्रिएट काइंड ऑफ अ फोटोग्राफ ऑफ दिस थिंग एंड इट हैज गॉट दैट यू नो क्या कहते हैं इसको, सोशल डिस्टेंसिंग इन COVID-19 वैक्सीनेशन सेंटर. इट्स नॉट अ टाइटल बट देन ओके, पीपल अप्रिशिएटेड दिस फोटोग्राफ. बट सबसे जो फोटोग्राफ हमें परेशान किया फॉर द लास्ट फ्यू डेज व्हेन वी वेर फाइनलाइजिंग द जजमेंट, कौन था थर्ड? हु वाज थर्ड? कृतिका. कृतिका का फोटोग्राफ, ये फोटोग्राफ के पीछे जो कृतिका का सोच है, द आइडिया बिहाइंड दिस फोटोग्राफ, यू नो, व्हेन वन ऑफ द जजेस कॉल्ड मी अप दैट यू जस्ट फाइंड आउट वेदर व्हाट वी आर थिंकिंग एंड व्हाट द स्टूडेंट हैज डन, whether they are the same thing. So, Kritika, you are there in the class? Kritika, yes, class sir. हाँ, मैंने आपको रात में फोन किया था, याद है? हाँ सर. मैंने रात में इनको फोन किया कि Kritika, how did you take this photograph? And then, what she told me is what we were already thinking. Can anybody tell me what how this photograph has been taken? और ये वीडियो कॉल भी, ये मतलब इसके पीछे आप सोचो तो व्हाट इज द आइडिया? डिजिटल सोशल डिस्टेंसिंग. सोशल, सो द कैप्शन जो सबको, जजेस को अच्छा लगा, मतलब सोशल वाइल सोशल डिस्टेंसिंग, सच अ वंडरफुल कैप्शन, सोशल वाइल सोशल डिस्टेंसिंग. कैप्शन कितने मजेदार है ऋषि. यस सर, इट्स अमेजिंग. देन वी कॉल्ड Kritika. And Kritika will tell how she has taken this photograph. Okay, sir. Sir, मैंने पहले इसके बारे में बहुत सोचा था, पर मुझे मतलब exact idea नहीं आया था कि किस type का दो. फिर I think last day 19 अगस्त था, मैंने उसी दिन जब मम्मी ऑफिस से आए तब मैंने मम्मी को पूरा बोला कि मैं ऐसे एक फोटोग्राफी के लिए फोटो भेजूंगी. फिर मम्मी ने बोला कि हाँ ठीक है. फिर हमने असल में क्योंकि मम्मी तो और कहीं नहीं जा नहीं सकती थी, फिर हमने डाइनिंग टेबल में दोनों साइड में मतलब एक मोबाइल मम्मी को दिया और एक मोबाइल मैंने दिया. फिर हमने वीडियो कॉल किया. फिर एक मतलब वैसे भी हमने ऑलमोस्ट 20 फोटोज लिए थे, फिर उस 20 स्क्रीनशॉट लिए थे. फिर जो मुझे मतलब ऑलमोस्ट अप्रोप्रिएट जो मुझे अच्छा लगा स्क्रीनशॉट, वो तो मैं स्क्रीन मतलब एज स्क्रीनशॉट मैं सेंड नहीं कर सकती थी, इसलिए मैंने फिर अलग मोबाइल से इसका फोटो लिया.
फिर उसे मैंने सेंड किया। स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं थी, वहीं पे हम लोग थोड़ा सा वो कर रहे थे कि इसमें फोटोग्राफिक क्या हो, स्क्रीनशॉट की जरूरत नहीं था इसमें। ऋषि यस सर, इसमें तीन मोबाइल चाहिए था। हाँ सर, एक मोबाइल, दो मोबाइल में कन्वर्सेशन होता और तीसरे मोबाइल से उस फोटोग्राफ को क्लिक कर लेता। ऐसा कर सकते थे, बट द आइडिया वॉज वेरी सिनेमेटिक। ऐसा मतलब आप सोच लिया, ये सबसे बड़ी बात है। और उसमें जो मैसेज जो कन्वे करना था वो सबसे सुंदर था। मेधावी, व्हाट डू यू थिंक? सर, इट्स अ वेरी क्रिएटिव आइडिया। इट इज फोटोग्राफिक आइडिया तो है, चलो वो तो इसमें बहुत कम है, लेकिन जो सोच इसमें है वो मतलब काबिल तारीफ है। एंड दैट इज द रीजन व्हाई द जजेस वेर यू नो वेरी मच हैप्पी विद दिस काइंड ऑफ अ कॉन्सेप्ट। और वो भी एक छोटी बच्ची ने ऐसा कॉन्सेप्ट सोचा कि हम वीडियो कॉल करेंगे, उसी वीडियो कॉल को फोटोग्राफ करेंगे, उसी को भेजेंगे। ये सोच ही आपको एक्सेलेंस की तरफ ले जाता है, एंड दैट इज रियली रियली वंडरफुल। सो this is the three big photographs that I wanted to share. Agar hum baki photographs ki baat kare to I can tell you where it went wrong, but I don't want to tell that now. Wo hum nahi batayenge, batana nahi chahte isliye, because usse kya hoga ki you may not get the actual message. This is how we wanted to टेल यू। अभी हम आपसे सुनना चाहते हैं, ये जो टॉपिक हमने दिया था उसमें फोटोग्राफी क्लब से बहुत कम बच्चे पार्टिसिपेट किए, व्हाई अदर्स डिड नॉट पार्टिसिपेट। आप सबको पार्टिसिपेट करना था। यस बोलो, आप लोगों को सबको पार्टिसिपेट करना था ना। सब लोग अगर पार्टिसिपेट करते तो प्रोग्राम और ज्यादा अच्छा होता। सर, मैंने टोल बी दैट दे वर लिटिल बिट कंफ्यूज्ड एंड दे डिड नॉट फाइंड द मींस द ऑब्जेक्ट टू क्लिक पिक्चर्स ऑफ। नो, इट्स नॉट लाइक दैट। सी, फोटोग्राफी कंटेस्ट के बारे में तो वी हैड गिवन 7 डेज टाइम, 7 टू 10 डेज। अगर आपको कंफ्यूजन था तो आपको तो कोई भी पूछ सकता था, मुझे नहीं पूछे तो किसी और को तो पूछ सकता। सम पीपल आस्क्ड मी आल्सो, आई हैव गिवन टोल्ड देम। One of them even asked me कि मेरे पास ये फोटोग्राफ है, मैं कौन सा भेजूं? I said I can't tell you. I think it was किसने बोला था, ये पूछा था मेरे से? Sir, it was me. हाँ, Bristy. Yes. And what I told you कि this is competition, you choose the best one. So, okay, ये competition है, first time है, doesn't matter. But आप लोग सब लोग participate करना अभी। अभी जो मैं आपको कंपटीशन के लिए देने वाला हूं वो आपके ऑटम ब्रेक से होगा। मतलब ऑटम ब्रेक नहीं, आई कैन गिव इट टू यू इवन टुडे। आप उसमें एक अच्छा फोटोग्राफ ले सकते हैं, दो तरह के अलग फोटोग्राफ ले सकते हैं। आई वांट टू सी दैट यू रियली अंडरस्टैंड व्हाट द टॉपिक इज, एंड द टॉपिक इज गोइंग टू बी, अभी कौन सा सीजन है? ऑटम तो है, और जैसे हम लोग बैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण बोलते हैं, तो अभी कौन सा महीना चल रहा है? सर, शरद। शरद, तो ये आपका टॉपिक होगा ये सीजन का। व्हाट डू से दैट इन इंग्लिश? शरद का इंग्लिश क्या होगा? एनी आइडिया? सितंबर, अक्टूबर। Oh, September is a month, but then like we say, it is Sarat, it should be in English. It will be autumn only. It will be autumn. That's why it is autumn break. Autumn jo season hai, us season ka nature ke saath bahut changes hai. Lot of changes happen.
lot of flowerings happen. And we also have the festival. We have the festivity. Durga Puja hota hai. And bahut sare nature mein bahut sare changes bhi hote hain. तो इसमें आप अभी मैं इसीलिए बात कर रहा हूं आपको ताकि बाद में ऐसा ना हो जैसे अभी हुआ था कि हमें समझ में नहीं आया क्या करना है. इस बार वो आप नहीं कह सकते हैं क्योंकि आई एम डिस्कसिंग दिस. शरद ऋतु के ऊपर आपको 5 फोटोग्राफ खींचना है. 5 यू गेट मोर ऑप्शन नाउ. आई एम गिविंग यू 5 ऑप्शन 5 फोटोग्राफ्स. मेरे लिए थोड़ा डिफिकल्ट होगा बट डजंट मैटर. You will be uploading 5 photographs each. अभी मैंने दिया नहीं, मैं जब दूंगा तब. 5 photograph में आपको इस शरद ऋतु का एसेंस आना चाहिए. अब आप कैसे करोगे? चलो रिस्पॉन्ड करो. एक एक करके नहीं, रेज योर हैंड एंड देन स्टार्ट. एक सब में मत बोलो. यस अर्शी बोलो. अर्चिशा बोलो, उसके बाद हर्षिता. सर काशपुर कर सकते हैं. ओके, उसके लिए तो आपको घर से बाहर निकलना पड़ेगा. ड्राई लीव्स, ड्राई लीव्स अभी होगा प्राची? और थोड़ा देरी है ड्राई लीव्स का. यस हर्षिता. सर इस टाइम पे मतलब होता है कि जो नए नए फ्लावर्स जो खिलते हैं और फ्लावर्स मोस्टली मतलब रात को होते हैं और साथ ही साथ चुप तपा और सर मतलब साथ ही साथ फ्लावर्स के साथ जो ट्रीज के लीव्स होते हैं ना वो मतलब पूरा तो नहीं ड्राई होते लेकिन वो थोड़ा थोड़ा मतलब उसमें कलर चेंजिंग होता है. साथ ही इस टाइम में मतलब थोड़ा थोड़ा फॉग तो नहीं कहेंगे पर हाँ मतलब सुबह सुबह एक दूसरा ही रहता है ना तो सर उसकी पिक्चर्स क्लिक कर सकते हैं. मेरा भी कैमरा ऑन करके बात करना है अदरवाइज आई एम जस्ट टॉकिंग टू अ ब्लैंक स्क्रीन. कोई नहीं है इसमें. कैमरा ऑन करके बात करो. सर जो फेस्टिवल दुर्गा पूजा हम लोग तो सभी पहले, उसको पहले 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 कैमरा ऑन करो उसको. सर शरद काल के समय एक जो बहुत पॉपुलर है वो है सर व्हाइट बड़े बड़े जो फ्लावर्स होते हैं सर उनका नाम पता नहीं मुझे. शेफाली आई गेस बहुत बड़े फील्ड्स में जो बड़े बड़े फील्ड्स में वो तो काशफुल की बात कर रहे हैं. हाँ सर वैसे बॉन बोलते हैं वो आपको सबसे अच्छा भी मिलेगा नदी के पार. नदी और हाँ नदी के पार. अब कहाँ रहते हो? मैं तो अभी गुवाहाटी में ही हूँ. बेलतोला. यार गुवाहाटी में कौन से जगह पे? बेलतोला. बेलतोला आपको थोड़ा सा दूर जाना पड़ेगा बेलतोला से टूवर्ड्स बस स्टॉप. वशिष्ठ जो आश्रम है ना मंदिर है वहां तक जाओगे तो वहां पे एक नदी है छोटा सा. आप नदी के बाएं तरफ देखना पूरा काशफुल भरा हुआ. आप एयरपोर्ट की तरफ चले जाओ. अगर एयरपोर्ट की तरफ जाओगे जैसे मालेगांव क्रॉस कर दिया और एयरपोर्ट धारापुर आएगा आप देखना लेफ्ट हैंड साइड में पूरा भरा हुआ है. आपको दूर दूर तक सिर्फ व्हाइट दिखेगा. ये एक सबसे बड़ी मतलब इंडिकेशन है ऑफ शरद काल. एंड उसके बाद है एक फ्लावर है जो व्हाइट कलर के होते हैं उसमें पीछे एक ऑरेंज का वो रहता है जिसको हम लोग बोलते हैं शेफाली. वो सिर्फ इसी समय मिलता है. लेकिन नाउ कम टू दी मैंने आपको आइडिया दे दिया. ये तो आप जाके उस खेत के फोटो ले लिए उसके वो ले लिए हो गया था. वो कंपटीशन नहीं जो मैंने पहले बोला था. व्हाट फोटोग्राफिक इफेक्ट यू आर गोइंग टू ऐड इन दिस फोटोग्राफ दैट इज इम्पोर्टेंट. नॉट जस्ट गोइंग टू द फील्ड एंड टेकिंग. मैंने बता दिया हाँ सर ने बोला वशिष्ठ जाना है तो चलो बाइक लेके चलते हैं. मिल गया सारे फोटोग्राफ फोटो ले लिया. वो उसमें मजा नहीं आएगा. आपको फोटोग्राफ खींचना पड़ेगा विथ is going to show you some photographic effect और इसमें एक storyline. जैसे अभी मेधावी का फोटो हमने बात किया, गोरंगी की बात करी, सबसे तो कृतिका की बात करा, तो इनके फोटोग्राफ में जो कहानी है, look beyond what that image is telling. That is actually what photography is. जैसे मैंने आपको एक फोटोग्राफ दिखाया था,
आप लोग अगर याद करोगे पहले क्लास में भी हमने आपको दिखाया था, फिर भी मैं एक बार आपको दोबारा दिखा देता हूँ आपको, जस्ट उसको रिकैप करने के लिए. आई विल ट्राई टू शो यू दैट फोटोग्राफ अगेन एंड अगेन अगेन. जस्ट गिव मी वन मिनट. आपने कहा था और ये फोटोग्राफ मैं आपको अभी दिखाता हूं. यस, मैंने उस दिन बताया था इसके बारे में. आई हैव एक्सप्लेन्ड यू दिस फोटोग्राफ, नाउ यू सी इट. ये फोटोग्राफ सिर्फ मैंने इसको फोटोग्राफ खींचना है करके मैंने इसको नहीं खींचा था. There was an idea that I first had in my mind that I will go beyond the Taj and I will go in the very early in the morning. जो light इस कुहा बॉन के ऊपर गिरेगी वो तो रहेगा picture में, और मुझे ताजमहल भी पूरा देखना चाहिए. ये सब देख के and I was doing an advertisement campaign for Old Spice aftershave lotion. तो उस ओल्ड स्पाइस आफ्टर शेव लोशन में मेरा जो थीम था वो थीम में ताजमहल के इस फोटोग्राफ की जरूरत थी. सो दिस इज अगेन कुहा बॉन, अगेन दैट मैंने जब आपको बताया कि यू कैन गो टू वशिष्ठ एंड गेट दिस फोटोग्राफ. ये ज्यादातर जिस जगह पे थोड़ा सा पानी होता है, शैलो वाटर रहता है, बहुत ज्यादा उसमें वो नहीं है, पीछे रिवर है जमुना, और उसकी थोड़ा सा पानी वहां पे कभी कभी होता है, जिस नमी है उसमें, तो उसमें ये कुहा बॉन हो सकता है. सो आपको भी अगर इसके इसी टाइप के कुछ फोटोग्राफ चूज करना है तो यू हैव टू फर्स्ट ऐड दैट स्टोरी, इसके अंदर में वो कहानी आना पड़ेगा. जब भी वो कहानी आएगा तब भी उस फोटोग्राफ को और आगे लेवल, यू कैन टेक इट टू द नेक्स्ट लेवल. ठीक है, देन और भी बहुत सारे चीज है, जैसे दुर्गा पूजा शुरू हो जाएगा. अब दुर्गा पूजा का किस तरह से आप फोटोग्राफी करोगे? ऐसा सीधा गया और दुर्गा प्रतिमा के फोटो खींच ली, वो नहीं है फोटोग्राफी. उसमें आपको क्या उसमें आपको ऐड करना पड़ेगा कि वो फोटोग्राफ लाइवली हो जाए? ऐसा क्या ऐड करोगे उसमें? There may be so many things. Okay, next class I will show you. इसी दुर्गा पूजा के related मेरे photographs कुछ है, मैंने लिया हुआ था बहुत पहले. I'll find out if it is still available कहीं पे. तो उसमें कैसे करते हैं कि जैसे मैंने एक photograph लिया था जो विसर्जन का होता है. विसर्जन होता है ना आजकल गुवाहाटी में, विसर्जन होता है तो नियम आजकल कुछ अलग हो गया. तो पहले नियम नहीं था कि वो कचहरी घाट में पूरा दुर्गा लेके आते हैं, फिर एक नाव पे स्टीमर पे चढ़ता है, फिर वहां से इमर्शन होता है. तो मैंने कुछ ऐसा एक एंगल से फोटोग्राफ लिया था जब सबने दुर्गा को छोड़ दिया पानी में, तो दुर्गा इज ऑलवेज दुर्गा थोड़ा आगे चला गया ऊपर, देयर इज नोबडी, जस्ट हाथ कुछ ऐसा है, दुर्गा इज गोइंग डाउन वाटर. तो इस तरह का वो दैट मोमेंट वॉज कैप्चर्ड, सम मूवमेंट वहां पे आप देखोगे. लाइक ये धुआं देते हैं ना, अगरबत्ती वगैरह जलाते हैं, धुना देते हैं, स्मोक होता जाता है, देखा है? यस सर. दैट स्मोक वहां पे कहीं पे रखा हुआ है, और उसी स्मोक को आप दुर्गा के साथ कुछ ऐसा कुछ सोचो एंड देन यू कैन टेक दैट फोटोग्राफ. दैट विल एड समथिंग इन दिस फोटोग्राफ. ये धुआं जब निकलता है तो इस तरह से कुछ लाइंस बना के घूमते हुए जाता है, उसी के बीच में से अगर आपने दुर्गा को ले लिया, ये सब चीज ऐड करना है फोटोग्राफ्स में, समथिंग डिफरेंट, नॉट जस्ट टेकिंग द फोटोग्राफ ऑफ दुर्गा. जैसे अंजलि होता है, अंजलि में जैसे लोगों ने ऐसा अंजलि लिया और उसके बाद जैसे उसको फेंक देते हैं ना, अंजलि देते हैं ना, आप लोगों ने भी दिया होगा. जैसे अंजलि देते हैं, द मोमेंट इट गोज अवे फ्रॉम द हैंड, वो बेलपत्ता फ्लावर सब ऊपर में है, अगर ऐसा जा रहा है उसी वक्त अगर आपने शटर क्लिक कर दिया तो
तो ये सारे चीज आपको लगेगा ऐसा जा रहा है ऊपर, ये सारे फोटोग्राफिक इफेक्ट आप डाल सकते हैं अपने कैमरे। इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप इस तरह से सोचेंगे, इट इज पॉसिबल विद अ मोबाइल कैमरा ऑल्सो। मोबाइल में तो और ज्यादा अच्छा है ये, अगर हम कैमरा यूज करते हैं DSLR और कुछ में, उसमें तो फिर फोकसिंग प्रॉब्लम आ जाएगा, उतने देर में खत्म हो जाएगा। बट जो फिक्स्ड फोकस वाले कैमरे होते हैं उसमें क्या होता है, तुरंत वो पकड़ लेता है। तो दिस इज समथिंग यू कैन, व्हाट एल्स कैन वी डू बृष्टि? बृष्टि यू गो टू योर अपने नॉर्थ गुवाहाटी में जाओ, नॉर्थ गुवाहाटी में तो बड़ा होगा ये जो कुहा, कुहा जो बोलते हैं, है कि नहीं? बृष्टि कुहा में भरा है, वो वहां पे जाओ, जाके फोटोग्राफी कर सकते हैं। मैं तो अभी जस्ट वेट कर रहा हूँ कब आप लोग स्कूल में आओगे और मेरे साथ फोटोग्राफी करोगे। मैं अभी हर रोज ना स्कूल में कैमरा लेके जाता हूँ, और जैसे जैसे आपका ऑनलाइन क्लासेस चलता है, बीच में मुझे गैप मिलता है, मैं पूरे स्कूल के गार्डन में आस पास घूम घूम के फोटोग्राफी करता हूँ, बर्ड्स का, बटरफ्लाईज का शेयर भी करता हूँ आपको। स्कूल में बहुत सारे बायोडाइवर्सिटीज है, बहुत कुछ, फोटोग्राफ्स ऑफ यू नो ब्यूटिफुल बटरफ्लाईज। लेकिन अभी तो पता नहीं स्कूल कब खुलेगा। यस गौरांगी। यस सर, हम दुर्गा पूजा में ऐसा फोटो क्लिक कर सकते हैं कि कोई ऐसे प्रे कर रहा है और साइड एंगल से हम लोग दोनों चीजों को उठाए, वैसे हम लोग कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं। यू कैन ऐड सम ड्रामेटिक्स। और उसमें एक होता है विजयदशमी के समय में जो लेडीज लोग जाते हैं वो लोग सिंदूर लेके एक दूसरे को लगाते रहते हैं, देखा आपने? देखा, ये तो बहुत जबरदस्त है उसमें, मतलब वो उस समय फोटोग्राफी करने का तो सबसे मजेदार है। यू गेट सो मच एक्सप्रेशंस और सबके मुंह पे कहीं रेड वेड यहाँ पे लगा हुआ है, और एक दूसरे को मतलब जान पहचान हो ना हो उसमें वो सब लगाते रहते हैं। इस बार होगा कि नहीं पता नहीं, कोविड के प्रोटोकॉल के हिसाब से शायद नहीं हो, लेकिन थोड़ा थोड़ा तो कहीं ना कहीं होगा ही, क्योंकि वैक्सीनेशन सबको मिल गया है अभी, तो लाइफ विल बी डिफरेंट। तो ये सब कर सकते हैं, तो मेक इट यू नो, हम भी इस बार सोच रहे हैं फोटोग्राफी करने के लिए निकलेंगे, दुर्गा पूजा पैंडल वगैरह में कहीं कहीं जाएंगे, रुकेंगे एंड वहीं पे करेंगे फोटोग्राफी, देखते हैं कुछ तो मिलेगा, बोर हो गए हम घर बैठे बैठे। और यस नेहलता बोलो। सर आज क्या हमें कोई असाइनमेंट मिलेगा या फिर वो अपॉइंटमेंट वाला ही? फोटोग्राफी क्लास में असाइनमेंट नहीं होता इस तरह से, वी डोंट हैव दैट काइंड ऑफ असाइनमेंट। यहाँ पे हम लोग सिर्फ वी टॉक अबाउट, आज तो मैंने आपको उस तरह से कुछ बताया नहीं है, इट इज नॉट लाइक योर आर्ट क्लास, आर्ट क्लास में असाइनमेंट दे दिया आपने कर लिया। इसमें जो आपको मैं बातें बता रहा हूँ उसके साथ में जो फोटोग्राफ्स मैं दिखाऊंगा, आज के क्लास में नहीं दिखाया, और फोटोग्राफ्स के ऊपर में किस तरह फोटोग्राफ को डेवलप कर सकते हैं, अच्छी फोटोग्राफ्स ले सकते हैं, एंड मेनी ऑफ यू हैव टेकन सच वंडरफुल फोटोग्राफ्स ऑल दिस फॉर द लास्ट वीक आई हैव बीन सेइंग। आज चंद्रादित्य नहीं दिख रहे हैं हमारे क्लास में, ही इज नॉट देयर इन माय इन द क्लास टुडे। तो एनीवे, तो बृष्टि, यस यू आर आस्किंग समथिंग। यस सर, सर हम लोग दुर्गा पूजा की फोटो में हम लोग वो जो लेडीज डांस करते हैं, बिल्कुल, तो हम लोग वैसे की पिक्चर्स ही क्लिक कर सकते हैं। क्यों नहीं क्लिक कर सकते हो? जो आरती करते हैं ना, डांस करते हैं, आपको तो उसमें बहुत चीज मिलेगा। एक तो दुर्गा रहेगी बैकग्राउंड में, सामने वो डांस करेगी, तो उसमें एक मोशन को पकड़ सकते हैं। ये जो शटर स्पीड वाला एक्सरसाइज है वही तब आप कर सकते हैं। यस सर, उसमें शटर स्पीड थोड़ा स्लो रखना है, फास्ट नहीं। फास्ट शटर स्पीड से फिर क्या होगा, वो मूवमेंट एकदम टोटली फ्रीज हो जाएगा। आपको थोड़ा सा स्लो रखना है ताकि उसमें थोड़ा सा मूवमेंट। आपको याद होगा मैंने आपको एक फोटोग्राफ दिखाया था फिर कलबेलिया वाला, याद आया? यस सर, डांस वाला। यस सर, हाँ, ये तो अच्छे स्टूडेंट के लक्षण है। ये वाला फोटोग्राफ जो है देखो, इसमें जो लोग बैठे हैं दूर दूर में वो तो स्टेडी है, लेकिन जो ढोल वो डांस कर रही है लेडी, उसका मोशन इतना ज्यादा है कि उसके पूरा मोशन उस पिक्चर में आ चुका है ना। इस तरह से आप कर सकते हैं,
इस तरह से आप करोगे तो उस आपके फोटोग्राफ में इफेक्ट्स आ जाएगा अपने आप। तो नेक्स्ट वीक नेक्स्ट क्लास में हम लोग और बात करेंगे एंड आई विल जो आपकी व्हाट्सएप में फोटोग्राफी वो चलता है वो तो अच्छे हैं, बहुत सुंदर है। एक ही चीज मुझे थोड़ा आप सबसे कहना है कि रेस्ट्रिक्ट योर फोटोग्राफ्स, एक साथ में 4-5 मत अपलोड करो, एक एक करके अपलोड करो, तब लोग देखेंगे। बहुत ज्यादा दे देंगे तो लोग नहीं देख पाएगा, समझ में आया? ऑलवेज अपलोड 1 फोटोग्राफ, 2 फोटोग्राफ, ओके। उसमें क्या होगा, लेट एवरीबडी एंजॉय द फोटोग्राफ ना। आपको यहाँ पे कोई वो नहीं करना है कि हम 4 फोटोग्राफ दिए तो मेरा ही सबसे अच्छा फोटोग्राफ होगा, ऐसा नहीं है। इट्स नॉट लाइक दैट। आप लोग जो फोटोग्राफ शेयर करते हैं उससे एक चीज सबको अंदर में एक चीज हो रहा है, वो दैट इज एवरीबडी इज लर्निंग फ्रॉम वन अनदर कि मेरा फोटोग्राफ, हाँ ये मेरा फोटोग्राफ है, बहुत सुंदर है, अच्छा ये इनका फोटोग्राफ है, उसमें से मुझे क्या अच्छा मिल सकता है। यू कैन टेक इट वन स्टेप अहेड। It is not a competition, but then it is something learning from your peers. You start learning. इसलिए मैं भी बीच-बीच में कुछ एकाध शेयर कर देता हूँ ताकि आप लोगों को भी थोड़ा चार्ज रिचार्ज कर दूँ कि और थोड़ा अच्छा काम करो। और बहुत सुंदर आप लोग फोटोग्राफ कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे ये। Yes, anything else? Anybody you would like to say? Ujjwala तो हाँ कैमरा ऑन करके बात कर रहा हूँ। सर दिख रहा है? हाँ दुर्गा पूजा। हाँ हाँ तो सर दुर्गा पूजा में जो शॉप बोलो बोलो दुर्गा पूजा में सर दुर्गा पूजा में जो टॉय शॉप्स होते हैं, क्योंकि उस टॉय शॉप्स के पास में तो मतलब बहुत सारे बच्चे अपने पेरेंट्स को मतलब हाथ से खींच कर लाते हैं या फिर जिद करते, तो सर वैसे पिक्चर्स भी तो क्लिक कर सकते हैं ना। लेकिन उसमें एक प्रॉब्लम ये आएगा, पता कैसे चलेगा वो दुर्गा पूजा का है? वो तो आप कभी भी ले सकते हैं, व्यू में भी बन सकता है। सी दैट इज वेयर योर थिंकिंग हैज टू वर्क। अभी अभी देखो मैंने आपको क्या बताया, ये शॉप की फोटोग्राफ अब व्यू में भी हो, शायद हो सकता है। हाउ विल यू एस्टैब्लिश दैट दिस इज दुर्गा पूजा? जैसे अभी ऋषि ने कहा कि मैं वो कुहुआ बॉन का फोटो खींचूंगा, कुहुआ बॉन का फोटो खींचोगे वो तो ऑटम है, अंडरस्टूड। शेफाली फूल के फोटोग्राफ्स खींचोगे वो ऑटम है। दुर्गा पूजा में कोई डांस कर रहा है और दूर में आपको दुर्गा दिख रहा है, ऑटम का वो आ गया। बट जब दुकान आप दिखाओगे, बच्चे है, पेरेंट्स है, सब कुछ, उसमें दुर्गा पूजा एस्टेब्लिश कैसे करोगे? इट विल बी लिटिल डिफिकल्ट। वी हैव टू फर्स्ट एस्टेब्लिश, समझ में आया? जब हम फिल्म देखते हैं, जैसे हम लोग मान लो एक फिल्म देखा, हीरो जा रहा है मुंबई जाएगा, तो जैसे मुंबई दिखाएगा तो विक्टोरिया टर्मिनस दिखा दिया। विक्टोरिया टर्मिनस इसीलिए दिखाता है क्योंकि वो एस्टेब्लिश करता है कि ही गोज टू मुंबई, समझ में आया? हर एक फिल्म में आप ऑब्जर्व करना कि अब वो अब दो कैरेक्टर है, दैट कैरेक्टर इज गोइंग टू मुंबई और द कैरेक्टर इज गोइंग टू दिल्ली। दिल्ली जाएगा तो दिल्ली का ऐसा कुछ दिखाएगा जिसमें लगेगा हाँ ये दिल्ली पहुंचा है वो। उसका शूटिंग कहाँ हुआ दैट इज नॉट मटेरियल। What is important is कि वो दिल्ली establish कर दिया कि हाँ वो आदमी दिल्ली गया, या तो दिखाएगा दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट, या दिखाई देगा कुतुब मीनार, या दिखाई देगा दिल्ली का इंडिया गेट। तो ये सारे चीज आपको establish करना है कि your photograph must be establishing that particular moment, that particular place. ठीक है? Yes. ठीक है सर। ज्वाला आपने कहा कि दुर्गा माँ का अगर मतलब पिक्चर लेना हो तो एक स्टोरी लाना होगा। हमारे घर के बाहर हम मतलब एक गली से गुजर के बाहर जाते हैं, तो हमारे घर के बाहर जब भी दुर्गा माँ का जो मूर्ति ले जाते विसर्जन के लिए, हम लोग कभी नहीं जाते वहाँ, लेकिन जब मूर्ति को ले जाते तो घर घर से आंटीज लोग आते हैं और आंखों में आंसू लेकर उसमें चावल गिराते हैं। तो वही चीज अगर आपको आप कैप्चर कर लिए कि किसी के आंसू गिर रहे हैं और दुर्गा को लेके जा रहा है, एंड इफ यू कैन टेक दैट ड्रामेटाइज यू नो वो इफेक्ट लेके आप कर सकते, यू विल गेट वन ऑफ द बेस्ट फोटोग्राफ्स। ये आइडिया अभी अपने दिमाग में रखो कि हम इस फोटोग्राफ को किस तरह से लेंगे,
अच्छा वहां पे ऐसा होता है, ये सारी चीज सोचना शुरू करो। अभी हम लोग मतलब फोटोग्राफी करने से पहले हमें वो आइडिया अपने दिमाग में रखना पड़ेगा कि हम इस फोटोग्राफ में ऐसा ऐसा चीज लाएंगे। सनसेट की फोटोग्राफ लेने गए हैं, हमने देखा आप लोगों ने, बहुत लोगों ने सनसेट की फोटोग्राफ अपलोड किया। सनसेट में सिर्फ सन हुआ, नदी है, सनसेट हो गया, इट्स अ वेरी नॉर्मल शॉट, एवरीबडी कैन टेक इट। हाउ डू यू मेक इट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी? हाउ डू यू मेक दैट एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी? दैट सनसेट दैट यू आर सपोज टू टेक, दैट विल बी डिफरेंट फ्रॉम ऑल द अदर यू नो इमेजेस। उसमें आपको उस सनसेट में आपको कुछ अलग चीज दिखाना पड़ेगा और तभी वो सनसेट आपका एक्सेप्शनली बनेगी। आ रहा है समझ में? अगर आपको कोई भी फोटोग्राफ, आप मान लो एक फोटोग्राफ आप ले रहे हैं, उस फोटोग्राफ में आपने एक बहुत सुंदर, अभी मैं आपको एक फोटोग्राफ दिखाऊंगा, ये इस फोटोग्राफ में आई हैव टेकन अ सनसेट, बट इट इज नॉट जस्ट सनसेट दैट आई हैव टेकन, इस सनसेट में कुछ और भी है, ठीक है? इट इज नॉट जस्ट अ ब्लैंक सनसेट, उसमें वो जो आदमी हमने बीच में खड़ा कर दिया उसका सीधा नीचे तक शेडो आ रहा है, सामने थोड़ा पानी है, कुछ रॉक्स है, ये जो लोनलीनेस उसके अंदर में आ गया इस फोटोग्राफ में देखते हुए, ये फोटोग्राफ को देख के आप सबको मन में ये आएगा कि अरे वो आदमी बेचारा अकेला खड़ा है, ये जो एक सोच उसके अंदर में आएगा, आएगा कि नहीं आएगा बताओ? यस सर। हाँ हाँ सर, सर एक स्टोरी है। हाँ यस, दैट इज व्हाट यू हैव टू थिंक, दैट पर्सन इज लोनली देयर इन दिस फोटोग्राफ। और हमने आपको एक फोटोग्राफ दिखाया था, बहुत लोगों ने उसको अप्रिशिएट किया, बट दैट इज अ वर्स्ट फोटोग्राफ, वो फोटोग्राफ कोई अच्छा फोटोग्राफ नहीं है, लेकिन लोगों को अच्छा लगा, ओके अच्छा लगा, दैट इज फाइन, बट देन दैट इज नॉट अ वेरी गुड फोटोग्राफ, दिखाया था मैंने पहले। तो आपको ये सोचना पड़ेगा, आजकल फोटोग्राफी इज ऑल्सो एन आर्ट। आर्ट जब आप पेंटिंग करते हैं, ऋतुपर्णा को पता होगा, हम पेंटिंग जब करते हैं तो हमारे दिमाग में ऑलरेडी द फाइनल प्रोडक्ट इज ऑलरेडी देयर इन आवर माइंड, वी आर कीपिंग द एंड इन आवर माइंड, है कि नहीं? Yes, sir. तो हम करते हैं तो हम क्या बनाएंगे, हाँ, उसका दृश्य आपके पास ऑलरेडी वो है, वो दृश्य आपके पास ऑलरेडी है, बना हुआ है कि हम इसको ऐसा बनाएंगे, इसमें ऐसा देंगे, इसमें ये कलर कर देंगे, यहाँ पे एक आदमी देंगे, यहाँ पे एक ट्री देंगे, आप तो वो बना रहे हैं, बट वो फाइनली पिक्चर क्या होगा, यू हैव ऑलरेडी, इट इज विजुअली इन योर माइंड। अगर वो आपके विजुअल में नहीं होगा तो आप उसको नहीं बना सकते पेंटिंग। फोटोग्राफी इज ऑल्सो नाउ एन आर्ट फॉर्म, इट इज ऑल्सो लाइक पेंटिंग, इट हैज गॉट ऑल द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ पेंटिंग। एक फोटोग्राफर को अगर कहा जाए कि आपके पास एक ही फिल्म है, एक ही शॉट आप लेंगे, और एक पेंटर को कहा जाए आपके पास एक कैनवस है, आपके पास एक कलर है, बस इसमें आप एक ही पेंटिंग बनाओगे, विच इज डिफिकल्ट, सोच के बताइए आप लोग, विच इज गोइंग टू बी डिफिकल्ट? फोटोग्राफर हैज ओनली वन फ्रेम एंड द पेंटर आल्सो हैज वन कैनवस। सर दोनों इक्वली डिफिकल्ट होंगे क्योंकि दोनों को बोथ आर डिफिकल्ट, दोनों डिफिकल्ट। How many of you think that both are difficult? Shami. So I think. Okay, both are difficult, huh? How many of you think, abhi baki log haath hata lo. How many of you think that photography will be difficult? Only Rishi. And how many of you think painting will be difficult? No, now I'll tell you why. Both are difficult. No. Painting, sir, I think that sir, painting will be more difficult. Painting will be difficult. Yes, अरे painter के पास तो पूरी जिंदगी है उस painting को correction करने के लिए.
फोटोग्राफर के पास कुछ भी नहीं है, एक फोटो क्लिक कर दिया, अच्छा हुआ तो अच्छा हुआ, नहीं हुआ तो गया. यस सर, एग्जैक्टली. इज इट नॉट? अब उसको उसी फोटोग्राफ को लेने के लिए कम से कम उसको इतना सोचना पड़ेगा, व्हाट विल बी द लाइट, व्हाट विल बी द एंगल, व्हाट विल बी द डायरेक्शन, कैमरा कहाँ पोजीशन होगा, ये सब कुछ सोचने के बाद उसने सोच लिया यहां से एक बर्ड आएगा, और वो बर्ड आया ही नहीं, उसको वेट करना पड़ा तब तक इधर का लाइट खत्म हो गया. सब कुछ सोचने के बाद इट बिकम्स वेरी चैलेंजिंग टू दैट फोटोग्राफर, क्योंकि उसको एक ही फ्रेम लेना है, एक ही फोटोग्राफ क्लिक करना है. पेंटर के पास पूरी जिंदगी पड़ी है उस कैनवस को चेंज करने में. यस ऋतुपर्ण, एग्रीड और नॉट एग्रीड? यस सर. व्हाट यू एग्री, फोटोग्राफर चैलेंजिंग है कि फोटो पेंटर चैलेंजिंग है? ये ऋतुपर्ण चला गया, देखो. विच इज मोर चैलेंजिंग नाउ ऋतुपर्ण? यस सर. फोटोग्राफर चैलेंजिंग हुआ कि पेंटर चैलेंजिंग हुआ? सर फोटोग्राफर चैलेंजिंग होगा. चैलेंजिंग हुआ ना? यस सर. वो तो क्या करेगा, उसको एक ही फ्रेम में फोटो खींचना है, एंड दैट हैज टू बी द बेस्ट फोटोग्राफ. यस मेधा भी? यस सर. व्हाट? यस सर. व्हाट? व्हाट डू यू थिंक? Now sir, you agree, sir, I thought that a painter have to think a lot, because photographer also has to think a lot, and he has no, and he is not going to get any scope to change his photograph. Can he change it? Jo khicha khicha bas ho gaya. Arushi, what do you think? Sir. Yes, sir. A painter will have the point of imagination, like he can use his imagination to create anything, but a photographer does not have that luxury. Like if he's seeing a particular point of nature, then he has to click it like that. He cannot change certain parts of nature. He cannot change, neither he can add, neither he can delete. Aur painter ke paas add karne ka bhi chance rahega, delete karne ka bhi chance rahega, aur pura samay uske paas rahega. Sir. Yes, सर आपने जो अभी एक बात बोला ना कि वो एक ही चांस रहता है, तो अभी अभी जब भी आपने बोला मैं सुन भी रही थी, और वहां पे बाहर एक मतलब पिंक ब्लू के अंदर एक पिंक वो सब व्यू आया था, तो मैंने उसको क्लिक करने के लिए गई, तभी बर्ड्स आए और चले भी गए, तो मुझे चांस नहीं मिला, और बाद में जितना देर में रुकी रही एक भी बर्ड नहीं आया. एग्जैक्टली, यू मिस फॉरएवर. कभी कभी होता है हमारे साथ, जिंदगी में कई बार हुआ है मेरे साथ. ये कैमरा नहीं है हाथ में, आई सॉ द बेस्ट थिंग इन फ्रंट ऑफ मी, और कैमरा हाथ में है, मेरे सामने कुछ भी नहीं है. सर होता है, अभी हर रोज मैं स्कूल में कैमरा लेके जाता हूँ, और सुबह 7:30 बजे मैं स्कूल जाता हूँ, 7:30 से अगर मेरा कोई अरेंजमेंट नहीं लगा तो 7:30 से 9:30-10 बजे तक मैं फोटोग्राफी में बिजी रहता हूँ. बर्ड्स मिलता है, एंड मतलब सब कुछ देखने रहता हूँ. मेरे साथ में बहुत सारे टीचर भी जुड़ जाते हैं, अरे देव सर उधर में देखो क्या है, उधर में देखो क्या है. दे आर नॉट फोटोग्राफर्स, बट दे आर हैप्पी दैट आई एम डूइंग समथिंग. बटरफ्लाईज के पीछे पड़ जाता हूँ कि ये बटरफ्लाई कहाँ तक जाएगा, कैसे आएगा, कहाँ बैठेगा, ये सब ऑब्जर्वेशन. अब कभी कभी ऐसा होता है कि मुझे बहुत सारी चीज मिल जाए पूरे दिन में, और कभी दिन में मैंने फोटो खींचा, सारा दिन मैं घूमता रहा, कुछ भी नहीं मिला. सो इट इज एन अपॉर्चुनिटी, एंड दैट्स स्प्लिट मोमेंट. जैसे आपने अभी देखा कि बाहर में कुछ है, और कैमरा लिया और गया फोटोग्राफ खींचने में, देखा वो है नहीं. आई टेल यू वन स्मॉल इंसिडेंट, ऑन दैट वी विल एंड द क्लास. मिस फोटोग्राफर एंड आनंद बाजार पत्रिका में वो फोटोग्राफर थे, तो इफ द नेम इज करेक्ट, या आई थिंक तलाशंकर होंगे, ओह व्हाट एवर इट इज. तो एक बार उन्होंने प्रेस फोटोग्राफी के लिए अपने, इंदिरा गांधी वॉज कमिंग टू कोलकाता, एंड ही हैड टू टेक ए फोटोग्राफ ऑफ इंदिरा गांधी गेटिंग डाउन फ्रॉम द, यू नो इंदिरा गांधी तो आप जानते हो ना कौन है, हमारे देश के प्रधानमंत्री. यस सर. यस सर. या तो शी केम टू कोलकाता, एंड ही हैड टू टेक ए फोटोग्राफ, एंड ही ट्रैफिक में कहीं फंस गए, और एयरपोर्ट जब पहुंचे
तब तो इंदिरा गांधी सीरी से लास्ट सीरी पे आ गए थे. सो ही रैन टू इंदिरा गांधी एंड सेड, मैडम इफ आई डोंट टेक योर फोटोग्राफ टुडे कमिंग डाउन फ्रॉम दैट स्टेप आई विल लूज माय जॉब फॉर टुमारो, आई विल नॉट गेट. सो इंदिरा गांधी वेंट अप टू द स्टेप्स अगेन एंड देन शी केम बैक एंड ही हैज टेकन द फोटोग्राफ. ऐसा भी होता है. There are many occasions that happen that you miss that occasion. Agar wo Indira Gandhi would have said that no, I don't have time to go up. Finish. You miss. Miss karte hain ki nahi karte hain? Batao. Hum log aisa opportunity bahut miss karte hain. Kya karte hain? Bahut miss karte hain. See, before I joined KV, I was a press photographer. So I was working with Sentinel and other freelancing with photography. So I used to get entrance, you know, to all these programs. So I had a PV Narasimha Rao karke hamare prime minister the. You must have heard the name. So I went to unke ek program mein Ravindra Bhavan mein unke program attend karne gaya. Aur he was speaking for a long time. I had taken some photograph. Then he came down and he was sleeping. Matlab baithe baithe aise so gaya. To wo sote hue photograph maine le liya tha. Aur that was one of my very good photographs that I could take. And similarly, I had shown you that Hema Malini, kaise maine unka photograph liya tha. To wo kabhi kabhi hota hai. Aapko wo mauka mil gaya, usi split second mein wo banda aaya aur gaya. Now I'll tell you how I missed some very good photographs. I was traveling with in a flight from Jodhpur to Delhi. I had been to Jaisalmer. फोटोग्राफी करके वापस आ रहा था. जोधपुर से मेरा फ्लाइट एयर इंडिया का था वाया जोधपुर देन उदयपुर एंड देन दिल्ली. आई डिडंट नो इट वाज अ वेरी बिग फ्लाइट एयर इंडिया. तो मैं बैठा था तो मुझे पता नहीं था. जैसे वो फ्लाइट दिल्ली अटेंड किया द पर्सन स्टैंडिंग नेक्स्ट टू मी यू वॉन्ट बिलीव हु ही वाज. मैं आपको बता रहा हूँ 2010 की बात 10-11 की बात. The person who was standing next to me was Ranbir Kapoor. Hai na? Rishi Kapoor ke bete. Yes, sir. Yes, sir. Ranbir Kapoor, yes, hai na? Sir. Right. Yes, sir. So he was there. So main aisa dekha. Par laga nahi kaun hai? Hai koi? So main sochta, ye to maine kahin dekha hai. Tab tak uska ek hi film shayad aaya tha, Sawariya. So I remember that ek dance, ek gana tha aisa. So I was not... at that moment, Delhi airport mein, he was also taking his luggage. I was also taking my luggage. And mujhe tab ye nahi laga ki camera nikalo uske photograph khichu. To maine mobile se aisa mobile ko side mein rakhte hue ek photograph unka le liya. I came back home. I showed my daughter. Dekho to ye kaun hai? Bola papa, tum kya ho? Ye Ranbir Kapoor hai. Apne uska photo kyun nahi liya? Acha, ye Ranbir Kapoor hai. I didn't know. So that is how he missed. Then 2015, I was going to Baroda from Guwahati to Mumbai and then from Mumbai to Baroda. My daughter was there. And I was in the third row of IndiGo, early morning flight. I was in row 3 and in row 1, who was sitting in? Katrina Kaif. Wow. She had come to Guwahati. And अब बताओ उस वक्त मैं कैमरा निकल के अगर फ्लाइट में उसको फोटो खींचूं तो शी मे नॉट लाइक इट एंड आई एम नॉट अ फैन ऑफ कैटरीना कैफ. आई शुड गो एंड टेक अ फोटो. सो आई डिड नॉट टेक आउट माई कैमरा. वो तो ऊपर ही रह गया. नीचे आया तो इमिडिएटली आफ्टर रीचिंग मुंबई आई कॉल माई डॉटर एंड सेड यू नो हु वाज ट्रैवलिंग विद मी जस्ट मेरे सामने वाले रूम में है साइड में कैटरीना कैफ. Then she said, yes, I have seen it. She was also in IndiGo flight and she has posted a photograph of, she was sitting on IndiGo. Wahi photograph post kiya and my daughter had posted in that Instagram, my father was just sitting behind you. So, aise bahut sare opportunities life mein aata hai. Jab us waqt aapke paas camera hote hue bhi aap camera usko use nahi kar sakte. And so you should not miss any opportunity. Photographers are people जो मतलब सबसे एक्टिव होना है और मोमेंट मिस्ड फॉर एवर भूल जाओगे कुछ दिन के बाद. अब मैं आपको एक
एक और छोटा सा एनेक्डोट सुनाता हूँ। ये फोटोग्राफर एक नया जॉब के लिए आनंद बाजार पत्रिका में गया था। इट्स अ स्टोरी एक्चुअली। He has been there and every day he used to go with some photographs and show it to the editor. Editor said, hey, you every day, why you are coming and just disturbing? We already have our photographs. I'm not going to take it. Then finally, the one day, jab do teen din bar bar jaate rahe, to last mein usse kaha ki, okay, I'll give you one opportunity. Go and get the best photograph. And if it is the best photograph, you will get the job. अब ये दिन भर कोलकाता में घूम रहा था। घूमते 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 एक ऐसे जगह पे आया जहां पे एक बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन हो रही थी और एक लेडी कुछ सामान लेते हुए ऊपर जा रहे थे। पीछे उसके बच्चे, एक छोटा सा बच्चा पीछे था जिसे ऐसा बांध के ले गया था और वो बच्चा पीछे से गिर जाता है ऊपर, बहुत ऊपर। एंड द फोटोग्राफर टेक्स द फोटोग्राफ दैट द चाइल्ड इज फॉलिंग डाउन। नीचे आया तो बात खत्म। वो फोटोग्राफ जाके प्रिंट किया और एडिटर को दिया। एडिटर कहा, अरे यू आर द बेस्ट फोटोग्राफर, ये फोटोग्राफ कल पब्लिश हो जाएगा तो यू विल बिकम अ हीरो। देन दैट पर्सन, ही टुक द फोटोग्राफ, ही टोर द फोटोग्राफ इन फ्रंट ऑफ हिम एंड सेड, आई डोंट वांट टू बी अ फोटोग्राफर इन योर पेपर बिकॉज यू हैव प्रेशराइज्ड मी टू गो एंड टेक द फोटोग्राफ। आई हैड टेकन द फोटोग्राफ but I could have saved that child. ऐसा भी समय फोटोग्राफर के साथ होता है। We have to, you know, sometimes our, if you become a professional photographer, that time your job will be after you. कि मुझे ये फोटोग्राफ चाहिए, I want the best photograph. मुझे प्राइम मिनिस्टर की फोटोग्राफ चाहिए, लेकिन ऐसा फोटोग्राफ चाहिए जो मतलब नॉर्मल फोटोग्राफ से अलग है। तो ऐसा चैलेंजिंग जॉब आता रहता है, लेकिन एक फोटोग्राफर ही ऐसा है जो फोटोग्राफ तो खींचता है, 10 लोग उसको देख के वाह वाह करता है, लेकिन फोटोग्राफर अंदर ही अंदर में दुखी होता है। क्यों बोलो, क्यों दुखी होता है? ऋषि, मेधावी, बिकॉज ही वाज फोर्स्ड टू क्लिक द फोटो। नो, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट। फोटोग्राफर अंदर ही अंदर दुखी होता है और बाकी सबको बहुत एंजॉयमेंट देता है, फोटोग्राफ देता है तो वो बहुत खुश होता है लोग, वो बहुत दुखी होता है। क्यों सर? अगर वो फोटोग्राफर मतलब अपने आप से, अपने हाथ से अगर वो पिक्चर ना क्लिक करे तो शायद उसे बुरा लगे या फिर शायद वो सेटिस्फाई ना हो। ऋषि, फोटोग्राफर इतने फोटोग्राफ देने के बाद भी बहुत दुखी होता है, क्यों सर? नो आईडिया सर, कंफ्यूज। हाँ बोलो स्नेहलता। सर मेबी जब उन्होंने फोटो खींचा होगा तब कुछ मिस किया होगा। फोटोग्राफर सबका फोटो खींचता है, उसका फोटो कोई नहीं खींचता है। ये सुनो, आप सबकी फोटोग्राफ खींचोगे, उनको फोटोग्राफ फेसबुक में दे दोगे, उनको शेयर करोगे, लेकिन अपना फोटोग्राफ कहीं नहीं होगा। आप देखोगे स्कूल में, मैं तो सबका फोटो खींचता हूँ, मेरा फोटोग्राफ कोई नहीं खींचता। बट दैट इज ऑल्सो अ प्लेजर, वो भी लगता है। कोई कहता है अरे ये फोटोग्राफ देव सर ने खींचा था, वो ही आपका रिकॉग्निशन है। फोटोग्राफर को जाके फोटोग्राफ मिल रहे, मेरा भी फोटो खींचो करके खड़ा होते आप बहुत कम देखोगे, राइट? तो फोटोग्राफर का फोटो रेयरली मिलता है। एनीवे, ऑन दैट नोट वी विल एंड द क्लास टुडे। हमारे क्लास हमेशा एक्सीड होता है टाइम। आप लोग बहुत वेरी एक्टिव लोग स्टूडेंट्स हैं। आई विल सेंड योर सर्टिफिकेट्स बाय थ्रू ईमेल, अभी थोड़ी देर में आप सबको ईमेल से भेजेंगे। उससे पहले अगर आपके सर्टिफिकेट्स में आपको लगा कि आपका नेम गलत है या क्लास सेक्शन गलत है, यू सेंड इट टू मी, आई विल करेक्ट इट एंड आई विल रीसेंड इट टू यू। ओके, सो ऑन दैट नोट वी विल वाइंड अप द क्लास टुडे। ये बहुत ही अच्छा क्लास रहा और आप लोग और अच्छी फोटोग्राफी करें, रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ फोटोग्राफी करें, ठीक है? चलो बाय, थैंक यू। थैंक यू सर, बाय सर, हैव अ नाइस डे। बाय सर, थैंक यू सर, बाय सर, थैंक यू, बाय, थैंक यू सर, बाय।